हेलो यार, अगर तुम भी कुछ ऐसा पैटर्न बनाना सीखना चाहते हो तो तुमने सही वीडियो पे क्लिक किया है। आज मैं तुम्हें एकदम सिंपल तरीके से ये पैटर्न बनाना सिखाऊंगा। तो यार चलो यार, बिना देरी के करते हैं वीडियो स्टार्ट। लेट्स गो। तो चलो यार स्टार्ट करते हैं। R F R U प्राइम B U R2 F2 U प्राइम F प्राइम L D प्राइम L प्राइम F2 U। तो देखो यार, ये पैटर्न भी बन चुका है। तो यार ये पैटर्न बन चुका है, काफी आसान है यार, कुछ भी नहीं है। तो यार अगर तुम भी आर प्राइम यू प्राइम ये नहीं जानते हो कौन सी लेयर का क्या नाम है, तो यार तुम जल्दी से फटाफट चैनल पर जाओ और वीडियो देखो यार। तो यार चलो ऐसी मजेदार वीडियो के साथ मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो चलो यार, बाय।